बसमर अल्लाम नाजर मैं हूँ वक्स अजीम और अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ नाज़रीन आज वज़ी अजम शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान इंसाफ़ के रहनुमा मुराद सईद को पीछे छोड़ दिया है वजीर अजम शहबाज शरीफ ने आज एक ऐसा दावा किया है कि उस दावे में मुराद सैद जो हैं वो कहीं दूर दूर तक भी नज़र नहीं आते आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में नहीं आई थी तो मुराद सईद ने यह दावा किया था कि तहरीक इंसाफ जब हुकूमत में आएगी तो दो अरब डॉलर्स आई एम एफ़ के मुँह पर मारेगी आज वजी आजम शहबाज शरीफ ने भी अपनी जज्बाती तकरीर की है और जोश खिताबत में ये कह दिया है कि वो वक्त दूर नहीं कि जब पाकिस्तान दूसरे मुल्कों को कर्जे देगा ये बहुत बड़ा बयान उन्होंने दिया है कि पाकिस्तान की मीशत शायद इतनी बेहतर होने वाली है और पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बहने वाली हैं पाकिस्तान अमेरिका को पीछे छोड़ने वाला है या फिर पाकिस्तान पाकिस्तानी तरक्की के दौड़ में चीन को भी पीछे छोड़ देगा भारत को भी पीछे छोड़ देगा और यूरोपीय तो शायद पाकिस्तान के कहीं करीब करीब तक भी नहीं होंगे बल्कि माशी तरक्की में वो पाकिस्तान से बहुत पीछे रह जाएंगे तो वज़र अजम शहबाज शरीफ ने आज तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और यह ऐलान कर दिया है कि पाकिस्तान बहुत जल्द दूसरे ममालिक कर्ज़े देगा हालाँकि पाकिस्तान की हालत ये है कि अभी आई एम एफ़ के साथ जो तीन अरब डॉलर का सिर्फ और सिर्फ तीन अरब डॉलर का माह किया गया है जो कि अगले नौ महीने के दौरान है और आई एम एफ पाकिस्तान को हर तीन महीने के दौर बाद एक अरब डॉलर फ्राहम करेगा ये तीन अरब डॉलर्स के लिए पाकिस्तान कोशिश ये कर रहा है कि जो सऊदी सऊदी अरब है यूएई है और जो दोस्त ममालिक हैं उनसे छः अरब डॉलर्स का बंदोबस्त कर सकें हालत हमारी ये है कि हम पूरी दुनिया से भीख मांग रहे हैं और जिनको हम अपना दोस्त मुमालक कहते हैं उनको हम बार बार ये कह रहे हैं कि आप हमारी इमदाद करें हमारी माली इमदाद करें हमारे पास पैसे नहीं हैं हमारे ज़र मुबाद के ख़ायर कम हो चुके हैं यहाँ तक कि जो हमारे सरकारी अखराज हैं वो भी पूरे नहीं होते हमारे यहाँ गुरबत इतनी ज़्यादा है कि लोगों की जो ज़िंदियाँ हैं वो अब अजीरन हो चुकी हैं लोगों के पास दो वक्त की रोटी नहीं है लोगों के पास रोज़गार नहीं है सनतें पाकिस्तान में बंद हुई पड़ी हैं इतने डॉलर्स नहीं हैं कि सनतों का पहिया चल सके लेकिन वज़ी अजम शहबाज शरीफ ने कमाल कर दिया है शहबाज शरीफ ने यह दावा कर दिया है कि वक्त दूर नहीं कि जब पाकिस्तान दूसरे मुल्कों को कर्जा देगा शहबाज शरीफ इससे पहले भी बहुत ज़्यादा जज्बाती दिखाई दिए हैं और कई ममालिक में जब वो जाते हैं बैरून मुल्क तो वहाँ पर वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की माशी हालत बेहतर नहीं है दोस्त ममालिक पाकिस्तान की मदद करें लोग जो बैरूनी ममालिक हैं हमारे जिनको हम दोस्त कहते हैं वो लोग भी अब ये सोचने पर मजबूर हैं कि आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान बार बार कशकोल लेकर हमारे पास आ जाता है पाकिस्तान को भीख मांगने की आदत पड़ चुकी है कोई ऐसा साल नहीं है जब हमने कर्ज़ा ना लिया हो और कर्ज़ों के रिकार्ड ना तोड़े हों एक अरब डॉलर्स हमारे मुल्क के ऊपर कर्ज़ा इस वक्त चढ़ा हुआ है एक अरब डॉलर का हमने कर्ज़ा देना है और कर्ज़ों और सूद की अदायगी के लिए हमें बार बार कर्ज़ा लेना पड़ रहा है हकूमत चलाने के लिए भी पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है आवाम की ज़िंदियाँ तो पता नहीं कब बेहतर होंगी लेकिन हालत ये है कि हम भीख पर और कर्ज़े पर अपना मुल्क चला रहे हैं लेकिन वजी अजम शहबाज शरीफ जो हैं वो कमाल करते हैं और कितना लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं कि उनको ये बता रहे हैं कि आप बेफिक्र हो जाएं हम इतनी मेहनत करेंगे इतनी मेहनत करेंगे कि पाकिस्तान दूसरे मुल्कों को कर्जे देना शुरू कर देगा ये एक इंतहाई गैर हकीकी बयान है इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है क्योंकि हकीकत यह है कि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त भी मुशी दलदल में फंसा हुआ है पाकिस्तान के दिवालिया होने के चांसेस इस वक्त भी मौजूद हैं अगर दोस्त सऊदी अरब यूएई और जो जिनसे हमने सैलाब की इमदाद देनी है वो अगर हमें पैसे नहीं देंगे तो आईएमएफ हमें तीन अरब डॉलर्स का कर्ज़ा नहीं देगा इस तीन अरब डॉलर्स के लिए देखें कि आई की कड़ी शरात हैं सख्त तरीन शराइत हैं उन सख्त तरीन शराइ को पाकिस्तान को हर सूरत उन शराइ के ऊपर अमल दरामद करना होगा वरना तीन अरब डॉलर्स आईएमएफ हमें नहीं देगा लेकिन हुकूमत ख़ास तौर पर वज़र अजम शहबाज शरीफ़ और वज़ी अजम वजी ख़जाना इसहाक डार जो हैं वो एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमने मीशत को ठीक कर दिया है और अब बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि आई एम एफ़ को दो अरब डॉलर्स मुँह पर मारने की बात तो कहीं पीछे रह गई अब शहबाज शरीफ ये दावा कर रहे हैं कि वो दूसरे मुल्कों को कर्ज देंगे हालांकि इसी तकरीर में वो खुद ये भी तस्लीम कर रहे हैं कि आई एम एफ़ के साथ जो माह किया गया है वो इंतहाई मुश्किल तरीन माह है ये मिठाई खाने का टाइम नहीं है खुशियाँ मनाने का टाइम नहीं है पाकिस्तान की हालत इंतहाई ख़राब है आप पाकिस्तान के तूल वर्ज में जाएँ दूर दराज इलाकों में जाएँ वहाँ पर देखें कि लोग किस तरह ज़िंदगी गुजार कर रहे हैं जिस बंदे की बीस हज़ार पर तनख्वाह है उस बंदे का इस महीने बिजली का बिल बारह हज़ार तेरह हज़ार पर आया हुआ है पेट्रोल की आप की कीमत देखें गैस की कीमत देखें और ख़ास तौर पर जो रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें हैं वो देखें कि मुसलसल बढ़ती जा रही हैं पाकिस्तान के लोगों की हालत इंतहाई खराब है और यही हालत पाकिस्तान की मीशत का है सुधरने का नाम नहीं ले रही भारत के आप ज़रा मुबादा के ज़खार देखें तीन सौ चालीस अरब डॉलर से ज़्यादा के हैं बांग्लादेश के ज़र मुबाद के ज़ायर चार सौ अरब डॉलर तक पहुँचे हुए हैं जो मुल्क हमसे बाद में आए हैं उनकी एक्सपोर्ट्स उनकी बरामदात कई सौ अरब डॉलर तक पहुँच चुकी हैं और हम पच्चीस तीस अरब डॉलर तक पहुँच अभी तक पहुँचे हैं एक एक डॉलर के लिए हमें नाक की लकीरें निकलवानी पड़ती हैं लोग हमें पूरी दुनिया हमें एक भिकारी के तौर पर मानती है जानती है और पहचानती है लेकिन हम हैं यहाँ पर लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं हमारा हुक्मरान तबका यह समझ रहा है कि इस तरह के बयान देकर वो इलेक्शन में कामयाबी हासिल कर लेगा लोग उनकी वाह वाह करना शुरू कर देंगे और फिर उनकी बल्ले बल्ले हो जाएगी लेकिन हकायक से आंखें नहीं चुरानी चाहिए अभी बहुत देर है बहुत लंबा सफ़र है सफ़र का तो आगाज़ किया ही नहीं गया बहुत मुश्किल जो सूरत हाल है उससे निकलने का कोई करीब में मुस्तबिल करीब में भी कोई चांस नज़र नहीं आ रहा माशी असलाहत का कोई फ्रेमवर्क कोई पॉलिसी हुकूमत पाकिस्तान के पास नहीं है जो अबूरी हुकूमत आएगी उसके पास भी मीशत को ठीक करने का कोई प्लान नहीं होगा इलेक्शन के बाद भी पाकिस्तान की माशी सूरत हाल इसी तरह लहेगी लोग पाकिस्तान को छोड़ जा रहे हैं पाकिस्तान में कोई भी गैर मुल्की कंपनी आने के लिए तैयार नहीं है कोई गैर मुल्की सरमाकार पाकिस्तान में अपना पैसा नहीं लगाना चाहता लेकिन शहबाज शरीफ को दाद देनी चाहिए कि उन्होंने आज ये ऐलान कर दिया है कि पाकिस्तान बहुत जल्द दूसरे मुल्कों को कर्जा देगा और इतनी छलानगे लगाएगा कि वो तरक्की तरक्याफ़्ता ममालिक को भी पीछे छोड़ देगा यही बयान वजी ख़जाना भी देते हैं कि पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाना है पाकिस्तान की मीशत को आगे लेकर जाना है सत्रवीं मीशत बनाना है पता नहीं है सत्रवीं मीशत और एशियन टाइगर कैसे पाकिस्तान बनेगा आज के लिए इतना ही इस वीडियो को आप कमेंट सेक्शन में जाकर लाइक कर सकते हैं और अपनी राय का भी इजहार कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया